हेलो दोस्तों, 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, फिलीपींस में पाई जाने वाली बाया नाम की चिड़िया प्रकाश में रहने की इतनी शौकीन होती है कि वो अपने घोंसले के चारों तरफ मिट्टी का लेप लगाकर उस पर जुगनुओं को चिपका देती है ताकि वो प्रकाश देती रहे। फैक्ट नंबर 2, क्या आप जानते हैं पृथ्वी पर 15,000 मीटर से ऊंचे पर्वत का होना संभव नहीं। इसका कारण पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे बड़ा जहाज टाइटैनिक की चिमनियां इतनी बड़ी थी कि उनमें से 2 ट्रेनों को बड़े आराम से गुजारा जा सकता था। फैक्ट नंबर 4, आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि ऑक्टोपस के 3 दिल और 9 दिमाग होते हैं। यही नहीं, उनके 8 पैर भी होते हैं। फैक्ट नंबर 5, कंगारू एक ऐसा जीव है जो केवल आगे चल सकता है, पीछे नहीं। इसके अलावा ये अपने बच्चों को अपने खाल के बड़े थैले पालते हैं।